अब खींच करके देखते हैं कि कौन जीतता है। चल भाई। रिजल्ट आपके सामने है। मिनी बस जो है वो ट्रैक्टर को इस तरीके के पावर टेस्ट में नहीं हरा पाई। और ये जो ट्रैक्टर है ना यार गाइस, ये भी थोड़ा सा हैवी वाला ट्रैक्टर है। 1800 किलो इसका वजन है। इसलिए अगर कोई छोटा ट्रैक्टर होता जैसे कि 13, 14, 1500 किलो का तो बस जीत जाती। हाँ। और